स्टारडस्ट इलेक्ट्रॉनिक का नया स्टॉक आया होंडई का फ्रीज। होंडई के काफ़ी माल उतरा है। ये स्टारडस्ट इलेक्ट्रॉनिक पर इतना माल है, आप किसी भी राज्य की 2 आई दिलाएँ और 0 डाउन पेमेंट में फाइनेंस करा के लेकर जाएँ। जैसे ये देखो होंडई का आज माल उतरा। ये फ्रिज 175 लीटर है, 175 लीटर, मात्र ओनली 13,500 में। कलर पहले रेड, ब्लू, आपका जो कलर आएगा वो बहुत अच्छा कलर आएगा। लग गया। ये होंडई का है, नया मॉडल। 175 75 लीटर, 175 लीटर। स्टारडस्ट पे बहुत स्टॉक है, बहुत होंडई का। बस 2 डॉक्यूमेंट्स लेकर आओ, आधार कार्ड, पैन कार्ड, अकाउंट नंबर, फाइनेंस करा के लेकर जाओ 0 डाउन पेमेंट पे। ये होंडई का एक बार दिखाना भाईजान, थोड़ा साइड हो। ये होंडई 0 डाउन पेमेंट पे है।